जो चोर गाड़ियों को चोरी करके ले जाता है आज उनके गाड़ियों का पापड़ बांधेगा। आओ देखते हैं कि कौन सा गाड़ी का पापड़ बांधेगा, तो वीडियो को पूरा तक देखिए दोस्तों। लगता है यही गाड़ी चोरी की है, लेकिन सीखने से पहले बेटा मुझे देखने पर इग्नोर मत करना। जो भी इस बार एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, पर मेरा भी एक काम करना होगा। इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और इस वीडियो को अपने 5 दोस्तों को शेयर करना होगा और जाते जाते कमेंट में माँ सरस्वती लिखना और इसका तो पापड़ी ही बन गया।